गाइस वेलकम बैक टू पासवान ग्रुप हाउस में पासवान आर्मी। और आज हम खेल रहे हैं ये फाइटर जेट गेम। और देखिए मैं अभी इंजन स्टार्ट कर रहा हूँ। इंजन स्टार्ट है। अब इसकी रेस थी, हमने टारगेट्स को तबाह करना है। ये स्वाइप अप गोल्स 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 गोल्स। इसे तो डिस्ट्रॉय करूंगा। या डिस्ट्रॉयड गाइस। यार ये बड़े बॉस हैं। गाइस ये भी डिस्ट्रॉय हो गया। या डिस्ट्रॉयड गाइस। गाइस यार हिट हो गया, डिस्ट्रॉय नहीं हुआ यार। गाइस दूसरे को भी हिट हो गया। गाइस मुझे ऊपर जाना पड़ेगा यार। हैं किधर पिद्दी लोग? पिद्दी नहीं भाई, पिद्दी नहीं, पिद्दी नहीं, पिद्दी नहीं। मुझे लगा कि उनका यार पिद्दी नहीं। अब आए बताएं। डर गए। डरपोक नहीं, किसने बोला डरपोक? मुझे तो पता ही नहीं है। सिर्फ 15 को यार मुझे पता ही नहीं डरपोक किसने बोला है। भाई इधर साथ ही ना एक जट रोला है, उसने बोला होगा, मैंने नहीं। यार वो मेरे पीछे हाथ धो के पड़ गए हैं। अब तो अल्टीट्यूड और हाई नहीं हो सकता मेरा। गाइस उनकी जेट डैमेज है वैसे तो, पर हम फिलहाल के लिए नीचे चलते हैं। अल्टीट्यूड थोड़ा सा लो करते हैं। और एक डिस्ट्रॉय हो गया है गिर के। दूसरा पिद्दी पिद्दी आ जाओ गाइस। यस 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 प्रो प्लेयर। ये सारे थे न्यू प्लेयर। पिद्दी यू विल बी ऑलरेडी बी इन एयर, डिस्ट्रॉय ऑल टारगेट्स। मैं शुरू से ही एयर में हूँ। मुझे टेक ऑफ करना था, टेक ऑफ मजा आता है। गाइस हम ऊपर जाएंगे। गाइस इस जेट को हमने तबाह करना है। गाइस बच गए। गाइस मिसाइल अलर्ट आ गया है। गाइस 82 हो गया मतलब। मिसाइल फेंकते हैं। हिम्मत है तो सामने आए। हिम्मत है तो सामने आओ। नहीं भाई मैंने नहीं बुलाया, फजूल में आ जाते हैं। आते रीलोड करवा लेते हैं गोलियां, फजूल में आते हैं। मैंने बुलाया। हाँ भाई ना सामने, अब डर लगता है ना। नहीं भाई यार मैं तो मजाक कर रहा था। मैं तो मजाक कर रहा था यार। हमारी मिसाइल्स भी खत्म हो गई हैं। और गाइस रमजान मुबारक। मैं खेल ही नहीं रहा, तुम लोग खेल लो। गाइस बुलाया है नहीं, बगैर इनविटेशन के। मान ना मान, मैं तेरा मेहमान। देखो अब मैंने बुलाया, फजूल में ही जा रहे। जान ना पहचान, मैं तेरा मेहमान। अब हिम्मत है तो आए ना, डरपोक ले आए ना सामने। अब गाइस सच्ची क्या आ गए।
तुझे छोड़ूंगा नहीं मैं, भैंस की टैंक। बच गया, हिट हो गया। वो डैमेज प्लेन है। बिना बुलाए आ जाते, इनविटेशन भी नहीं दिया थे कोई। मैंने कहा था ना डिस्ट्रॉय हो जाएगा, दूसरा हिट हो गया। डैमेज्ड दूसरा प्लेन। डैमेज वाला किधर है? ये रहा। यस, डिस्ट्रॉय। गाइस यार रीलोड हो जा। गाइस ये भी डिस्ट्रॉयड। प्रो प्लेयर। गाइस ये भी डिस्ट्रॉयड। गाइस अब हम जाते हैं दूसरे हिट हुए प्लेन की तरफ अपने। गाइस डिस्ट्रॉयड। गाइस पहले हम रीलोड करवा लेंगे अपनी गोलियां। यार बच गया यार, वरना सारे हिट्स जो मैंने डिस्ट्रॉय किए थे वो जाते। गाइस ये भी डिस्ट्रॉयड। मान ना मान, मैं तेरा मेहमान। प्रो प्लेयर, आई एम अ प्रो प्लेयर। आई एम अ प्रो प्लेयर। नेक्स्ट। यार इस गेम का नाम मैं भूल गया हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, डाउनलोड कर लेना। यार ये तो एक साथ ही बहुत सारे टारगेट्स आ गए हैं। हम ऊपर जाएंगे फिर देखेंगे। आओ ना, हिम्मत है, आओ। हिम्मत ही नहीं है। गोलियां देख, मैंने अपनी सारी गोलियां जाया कर दी। आओ। अच्छा डिस्ट्रॉयड। गाइस हिट, ये भी डिस्ट्रॉयड। ये गाइस मेरे भाई के चैनल फूडी बॉयज को सब्सक्राइब करना। वैसे ये हम दोनों का चैनल है, पर वो फिलहाल आ नहीं रहा, उसकी तबीयत खराब है। ये मुझे मारेगा बे। मम्मी, मम्मा मम्मा मम्मा। ये तो सच्ची समझ गया यार। या हिट हो गया पर डिस्ट्रॉय नहीं हुआ। ढीठ इंसान, ढीठ जट इंसान नहीं। गाइस ये भी डिस्ट्रॉयड। अब ऊपर चलते हैं, इनसे बचते हैं। पहले अपनी गोलियां रीलोड करवाते हैं ऊपर से। ये रीलोडेड। किधर आप छुप गए? नहीं, मम्मी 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 मम्मी, मैंने फजूल में जाया। यार ये सब समझ जाते हैं ना, मसला ये है। यार मुझे मिसाइल अलर्ट आ गया है, कोई मिसाइल फेंक रहा है। यार 60% हेल्थ हो गया अपनी। रिफ्यूज करना पड़ेगा। मामा किधर पहुंच खड़ा। डरते हैं मेरे नाम से, उन्हें पता है पासवान ग्रुप आया हुआ है।
डरते हैं मुझसे। नहीं भाई, मैं मजाक कर रहा था। गाइस, अगर आप चाहते हो मैं पबजी की वीडियो बनाऊं तो वो भी मुझे कमेंट्स में बताना। और अगर गाइस इस वीडियो का मैं लाइक एम रखता हूँ 10 लाइक्स। अभी सब्सक्राइबर इतने नहीं है यार। यार हिट हो गया, मैं बड़ा बचा हूँ यार। 60% हेल्थ है मेरी। और गाइस, अगर आप मेरी बिल्ली देखना चाहते हो और बिल्ली का बच्चा देखना चाहते हो तो कमेंट्स में बताना प्लीज। गाइस यार, I need to go down. I need to go down. Yes! Woo! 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 तो गाइस, खुदा हाफिज। आई विश आप सब सही रहो और रमज़ान मुबारक। खुदा हाफिज।